एक बार एक हाथी का बच्चा ट्रेन हादसे का शिकार हो जाता है। उस हादसे में उसकी जान चली जाती है, मगर इतने बड़े शरीर की वजह से वो ट्रेन के नीचे ही फंसा रह जाता है। तभी ट्रेन का गार्ड एक दूसरी ट्रेन को बुलाता है ताकि हाथी के बच्चे को बाहर निकाला जा सके। जानेंगे सब कुछ, मगर उससे पहले अगर आप गणेश भगवान से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। अंगूठी तो चलाने हैं। वहाँ खड़े लोग हाथी के गले में मोटी रस्सी बांधते हैं और हाथी को निकालने की प्लानिंग बनाते हैं और जैसे तैसे इंजन को पटरी पर चढ़ाते हैं। फिर उसी रस्सी को ट्रेन में बांधकर पेड़ के सहारे से खींचते हैं, मगर वजन ज्यादा होने की वजह से पेड़ टूट जाता है। वे एक बार फिर कोशिश करते हैं और इस बार हाथी के बच्चे को बाहर निकाल लेते हैं। बच्चे को काफी चोट आई होती है, मगर इस हादसे में उसकी जान चली जाती है। भगवान गणेश ऐसे लोगों को सदा अपना प्यार दे और उन्हें तरक्की दे।